महादेव के दीवाने अवश्य सुने। यदि कोई आपकी ऐसी इच्छा है जो लाख कोशिश के बाद भी पूर्ण नहीं हो रही है, तो आपको महादेव का इस मंत्र का जाप 7 दिन तक लगातार करना चाहिए। यह काफी शक्तिशाली मंत्र है जो आपकी इच्छा को अवश्य पूर्ण कर देगा। तो मंत्र है ओम तत्पुरुषाय विदाहे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। हे प्रभु, उनके सारे दुख और पीड़ा समाप्त हो जाए जो कमेंट में हर हर महादेव लिख कर फॉलो